हाय दोस्तों, रेक्वार इलेक्ट्रॉनिक में मैं आपका स्वागत करता हूं दोस्तों। भीम सिंह रेक्वार। दोस्तों, आज मेरे पास एक माइक्रोमैक्स का एलईडी टीवी रिपेयर होने के लिए आया हुआ है। इसका मॉडल नंबर देख लीजिए दोस्तों। इसका मॉडल नंबर है 32T2H20HD। दोस्तों 45 वाट का सेट है। 110 से 240 वोल्ट एसी और 50 मेगाहर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी एसी पे वर्क करता है। दोस्तों इसमें क्या प्रॉब्लम है वो आपको मैं दिखाता हूं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, सेट देख लीजिए पूरा। और दोस्तों मैं आपको सेट ऑन करके दिखाता हूं कि इसमें क्या दिक्कत आ रही है और सेट मेरे पास किस लिए आया हुआ है। और ये इसके बटन, साइड में इसके बटन पावर, वॉल्यूम प्लस, चैनल अप डाउन दिया हुआ है। अभी सेट ओपन नहीं किया हूँ मैंने। और चलिए दोस्तों, मैं सेट ओपन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ चला के। तो दोस्तों देखिए, इसको मैंने सप्लाई दे दिया और सीरीज में ही लगाया हूँ। अभी सेट ऑन नहीं हुआ, सेट स्टैंड बाय पे है। तो चलिए दोस्तों, सेट को ऑन करता हूँ यहाँ से। ये इसका रिमोट है, देख लीजिए। माइक्रोमैक्स का रिमोट, ओरिजिनल रिमोट है। देखिए मैंने सेट ऑन किया, माइक्रोमैक्स लिखा आया। और देखें दोस्तों, HDMI पे इसको AB1 पे इसको करते हैं। देखिए सोर्स दबाया मैंने, यहाँ देखिए सोर्स। और ऊपर ले जाता हूँ AB1 पे, देखते हैं आ रहा है क्या। देखिए AB1 पे दोस्तों ये कनेक्ट है, लेकिन ये हो सकता है कि लीड की प्रॉब्लम हो, इसके कारण भी ऐसा कर रहा होगा। ये बोल रहा है बंदा चल रहा है, देखते हैं। लीड की प्रॉब्लम है, लीड के कारण भी ऐसा कर सकता है। लेकिन इसमें साउंड नहीं आ रहा है। मैं साउंड यहाँ से देखिए सेटअप बॉक्स के रिमोट से साउंड बढ़ा रहा हूँ। ये प्रॉब्लम तो लीड की लग रही है, लीड गड़बड़ हो सकती है, इसलिए ऐसा हो रहा है। तो चलिए दोस्तों, मैं इसकी लीड ज़रा ठीक करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, इसको AB पोर्ट से हटा के दोस्तों मैंने इसको HDMI पे लगा दिया हूँ। और आपको मैं डिस्प्ले पे या रिमोट से दिखाता हूँ। डिस्प्ले का बटन दबाने पे देखिए HDMI लिखा रहा है, HD उस पर। इसमें पिक्चर बढ़िया आ रहा है दोस्तों, लेकिन साउंड नहीं आ रहा है। यहाँ देखिए सेटअप बॉक्स का साउंड फुल है, देख लीजिए। रिमोट से कम ज़्यादा कर रहा हूँ, लेकिन साउंड नहीं आ रहा है। रिमोट से भी साउंड देखिए मैं बढ़ाता हूँ, तो आप देखिए यहाँ पे 100% साउंड दिखा रहा है। ये कम भी हो रहा है, लेकिन इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो चलिए दोस्तों, चेक करते हैं, इसको ओपन करेंगे। इसमें साउंड क्यों नहीं आ रहा है, क्या दिक्कत हो रही है, स्पीकर ख़राब है या सर्किट में फॉल्ट है, सारी चीज़ देखेंगे दोस्तों। चलिए इसको, सेट को मैं ओपन करता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों सेट कर लिया हूँ मैंने ओपन। यहाँ देख लीजिए दोस्तों, इसका ये पैनल है, ये देख लीजिए। यहाँ पे पैनल, ये पैनल थोड़ा उल्टा पैनल लगा हुआ सीधा, लेकिन इस पर पैनल पे जो नंबर डला हुआ है वो उल्टा है। ये देख लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है। और चलिए दोस्तों, देखिए दोस्तों, ये पहले भी रिपेयर हो चुका है। इसमें बैक लाइट ड्राइवर की प्रॉब्लम हुई होगी, किसी ने इसमें बैक लाइट ड्राइवर अलग से लगाया हुआ है, देख लीजिए आप। और यहाँ देख लीजिए बोर्ड, मैं आपको पहले बोर्ड नंबर भी दिखा देता हूँ दोस्तों। 1 मिनट रुकिए, देखिए मैं दिखाता हूँ। 1 मिनट रुकिए, आपको बोर्ड नंबर भी दिखाता हूँ। बोर्ड नंबर नीचे दबा हुआ है, तो देखिए दोस्तों, इसका बोर्ड नंबर यहाँ नीचे भी लिखा हुआ है। और मैं यहाँ देखिए इसका दोस्तों, ये देख लीजिए, ये यहाँ भी लिखा हुआ है। उसको यहाँ पे ये देख लीजिए स्लिप लगा हुआ है। तो इसका बोर्ड नंबर देख लीजिए, VA-MS देख लीजिए, A2PTA-LF1V431, ये इसका बोर्ड नंबर है दोस्तों। ये भी यहाँ भी लिखा हुआ है, देख लीजिए, लेकिन स्लिप पे भी डला हुआ है। तो आपको दोस्तों मैंने बोर्ड नंबर भी दिखा दिया। और इसमें साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों, क्या दिक्कत है। तो चलिए इसके वोल्टेज नापेंगे दोस्तों, और वोल्टेज नाप के तो दोस्तों मैंने आपका इसका बोर्ड नंबर भी आपको बता दिया था। यहाँ पे ये देखेंगे आप, तो यहाँ बोर्ड नंबर है, ये आपको मैं दिखा चुका था। तो चलिए दोस्तों, इसके वोल्टेज नापते हैं कि इसके वोल्टेज आ रहे कि नहीं आ रहे हैं साउंड आईसी में। तो मैं आपको यहाँ दिखा दूँ, देखिए ये इसका साउंड आईसी है,
अभी सेट स्टैंड बाय में है। मैं सेट को रिलीज कर देता हूँ। अभी मैं ऑन कर रहा हूँ तो आप देखेंगे कि बैक लाइट ऑन हो जाएगा। अभी थोड़ी देर में देखिए आप बैक लाइट ऑन होगा। ये देखिए यहाँ कोने में थोड़ा सा मैं आपको दिखा दूँ, लाइट आ रहा है। ये देखिए ये लाइट आ रहा है, सेट ऑन हो चुका है। चलिए दोस्तों इसका साउंड का वोल्टेज नापते हैं और देखते हैं दोस्तों कि साउंड में क्या दिक्कत आ रही है, साउंड क्यों नहीं बन रहा, वोल्टेज आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। तो देखेंगे दोस्तों यहाँ जो आपको मैं दिखाऊंगा, देखिएगा। थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, मैं थोड़ा सा जूम कर रहा हूँ, आप साउंड पे देखिएगा। और देखिए दोस्तों ये वाला जो पीएफ लगा हुआ है यहाँ पे 12 वोल्ट आ रहे हैं। अब मीटर पे भी थोड़ा सा मैं आपको ध्यान दिखाता हूँ। देखिए 12 वोल्ट दिखा रहा है। यहाँ पे भी दोस्तों 12 वोल्ट आ रहे हैं, देख लीजिए। यहाँ पे दोस्तों आईसी में कोई भी मूवमेंट नहीं हो रहा है और आईसी बिल्कुल ठंडा पड़ा है। सिग्नल वगैरह आ रहे हैं, आईसी ही गड़बड़ है दोस्तों इसका, क्योंकि आईसी वर्क नहीं कर रहा है दोस्तों। तो दोस्तों साउंड के लिए दोस्तों इसमें अलग से एक मॉड्यूल लगाएंगे। ये मॉड्यूल देख लीजिए, मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए। और इसको पलटी करके आपको इसका नंबर भी दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, एक मिनट दोस्तों, देखिए यहाँ पे ये मॉड्यूल नंबर है। ये मेरे पास 2 पीस रखे हुए हैं ऐसे, तो मैं इनको ये दिखा दे रहा हूँ आपको। ये आपको लगाऊंगा तो दोस्तों कौन सा इसमें लगता है वो आपको मैं दिखाऊंगा लगा के। यहाँ देख लीजिए इसका दोस्तों नंबर, इसका मॉड्यूल नंबर दोस्तों लिखा हुआ है XH-MA 81 181 इसका नंबर है दोस्तों। साउंड आईसी बोर्ड है ये। तो चलिए दोस्तों इसके कनेक्शन करता हूँ, और इसको किस तरह से इसको कनेक्शन देने हैं वो भी दोस्तों मैं आपको बताऊँगा, और कनेक्शन करके आपको साउंड भी दिखाता हूँ। तो चलिए दोस्तों फटाफट मैं इसके कनेक्शन करके आपको दिखाता हूँ। दोस्तों मैंने सारे कनेक्शन कर दिए हैं बोर्ड के, लेकिन आपको आईसी नंबर दिखा देता हूँ। तो यहाँ देखेंगे दोस्तों आईसी नंबर स्क्रीन पे शो कर रहा है F3821 लिखा हुआ है 18, थोड़ा सा धुंधला सा भी हो गया, और नीचे OB6220VPR ये साउंड आईसी है दोस्तों। और दोस्तों यहाँ आप रेड कलर का जो तार देखेंगे दोस्तों, ये इस पर 12 वोल्ट सप्लाई दी है, ग्राउंड अलग से। और 2 ये तार आप देख रहे हैं दोस्तों, जो मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, जो 2 ये तार देख रहे हैं आप, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये दिख रहे हैं आप ग्रे कलर के दोनों तार जो लगे हुए हैं पीएफ पे दोस्तों, ये सिग्नल इनपुट दिया गया है। और देखिए एक फर्स्ट वाला जो पीएफ है वो आपको मैं थोड़ा सा माइक्रो से दिखा रहा हूँ। देखिए ये फर्स्ट जो वाला पीएफ है, देखिए ये फर्स्ट पीएफ जो इसकी आईसी की पिन नंबर 3 से 1 2 3 नंबर पिन पे लगा हुआ है। और ये वाला जो पीएफ सिग्नल है लेफ़्ट राइट हैं दोनों। तो यहाँ से दोस्तों 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ये 11 और ये 12 14 पिन की आईसी है दोस्तों। तो यहाँ देखिए ये 14 12 और 13 और ये 12 पिन नंबर पे ये दोस्तों दूसरा लेवल सिग्नल दोस्तों जा रहा है। तो ये सिग्नल दोस्तों मैंने यहाँ से दे दिए हैं और साउंड ओके हो गया दोस्तों। तो आपको मैं दिखाता हूँ दोस्तों, मैं यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बोर्ड भी दिखा रहा हूँ। देखिए बोर्ड पे भी पूरे कनेक्शन देखिए दोस्तों, ये देख लीजिए। यहाँ पे बढ़िया जूम करके आपको दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए 12 वोल्ट इसको सप्लाई दे दी है मैंने। यहाँ पे लेफ़्ट राइट स्पीकर काट के यहाँ कनेक्शन कर दिए और ये सिग्नल दे दिए हैं। और बोर्ड नंबर आपको मैं दिखा ही चुका था, देख लीजिए एक बार। देखिए इस तरह दोस्तों मैंने इसके कनेक्शन कर दिए दोस्तों, और सेट मेरा दोस्तों कंप्लीट हो चुका है। और इसको मैं यहाँ से अलग करता हूँ दोस्तों। यहाँ मैं इस पॉइंट पे यहाँ पे इसको बढ़िया से कस के और ओके कर दूँगा। तो चलिए दोस्तों मैं आपको इसका साउंड भी सुनाता हूँ दोस्तों, कि साउंड किस तरह से आ रहा है और अच्छा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। फिर पैक करके आपको पिक्चर भी दिखाऊँगा और साउंड भी बताऊँगा। कनेक्शन मैंने आपको बता चुका हूँ। अब मैं इसको यहाँ से सप्लाई दे चुका हूँ। ऐसे ही देखिए यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, इंडिकेटर देखिए लीजिए, देखिए ये इंडिकेटर आ रहा है। मैं इसको यहाँ से रिमोट से ऑन करता हूँ दोस्तों। तो देखिए मैंने इसको ऑन किया, ये देखिए सेट ऑन हो गया मेरा। और यहाँ देखिए बैक लाइट वगैरह भी आ चुका है। और यहाँ देखिए ये साउंड कनेक्शन सारा आपको मैंने बता दिया था। देखिए
फिर दोस्तों आईसी भी चेंज हो सकती है, लेकिन थोड़ा सा रिस्क भी हो सकता है। और आप देखेंगे दोस्तों उसमें साउंड आ रहा है, देखिए केंद्रीय कैबिनेट में एंट्री, तो क्या होंगे इसके देखिए सियासी मायने और बिहार की इसमें राजनीति के साउंड हिसाब आ से? रहा है। और जो कनेक्शन हुआ है दोस्तों पूरी देखिए, तो तरीके मैं से सबसे पहले ऐसा हुआ है एनडीए दोस्तों ने कि ये आप कोशिश की देखिए, है मैं खास यहाँ से करके वॉल्यूम बीजेपी कम ने कर रहा हूँ। कि देखिए पहले साधा जाए देखिए तमाम नेताओं को जो देखिए अभी तक एनडीए वॉल्यूम के रिमोट साथ से ही कम हो रहा है। कई बार कनेक्शन दोस्तों ऐसा होता है कि कनेक्शन करते हैं तो डायरेक्ट सेटअप बॉक्स या किसी भी चीज़ से कम करना पड़ता है, तब होता है। लेकिन ये देखिए यहाँ से मैं बढ़ा रहा हूँ तो भी देखिए साउंड आ रहा है। और यहाँ से ये देखिए म्यूट बटन देख लीजिए, म्यूट है। इसको मैं म्यूट करता हूँ, देखिए म्यूट हो गया, साउंड बंद हो गया। ये देखिए साउंड आ गया। दोस्तों इस तरह कनेक्शन करने से दोस्तों आप इसमें पेन ड्राइव वगैरह कुछ भी जैसे लगाते हैं तो वर्किंग करेगा, साउंड बराबर आएगा। और अगर आपने ऐसे ही उठा के यहाँ से और सीधा यहाँ दे दिए तो HDMI वगैरह नहीं चलेगा। और देख लीजिए ये पोर्ट HDMI से ही लगा हुआ है मेरा, देख लीजिए HDMI लगा तो HDMI से साउंड आ रहा है। तो चलिए दोस्तों इसको मैं पैक करता हूँ, फिर आपको चला के और दिखाता हूँ। तो दोस्तों आपको कनेक्शन भी दिखा दिए कैसे किया। यहाँ मैंने थोड़ा सा ग्लू डाल के दोस्तों, और इसको जिस पे कनेक्शन हिले डोले पे हिला निकले नहीं, सारे पे ग्लू डाल दिया हूँ। इसको चिपका के रेडी कर दिया हूँ। साउंड आपको सुना चुका था, मैं इसको कंप्लीट दोस्तों पैक कर रहा हूँ। और पैक करके दोस्तों आपको इसमें पिक्चर और साउंड दोनों चीज़ें दिखाता हूँ। तो चलिए दोस्तों मैं इसको बैक कवर लगाता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो देख लीजिए दोस्तों बैक कवर में इसका लगा चुका हूँ, वही मॉडल है, कोई चेंज नहीं है। नहीं तो कभी लगता है कि चेंज कर दिया हो, ऐसा नहीं है दोस्तों। अब चलिए दोस्तों मैं इसको खड़ा करके और पलटी करके आपको पिक्चर और HDMI भी लगा दिया, साउंड भी सुनाता हूँ, दिखाता हूँ। चलिए दोस्तों, तो दोस्तों देखिए मैंने यहाँ से दोस्तों इसको सप्लाई दे दी है। साइड ये देख लीजिए इंडिकेटर आ रहा है, और साइड देख लीजिए दोस्तों ये रखा हुआ है, सीधा कर दिया हूँ मैंने इसको। और दोस्तों यहाँ से मैं इसको पावर ऑन करता हूँ रिमोट से, देखिए ऑन कर दिया। और यहाँ देखेंगे आप सेट ऑन हो रहा है। देखिए दोस्तों सेट ऑन हो गया, माइक्रोमैक्स लिखा आ रहा है दोस्तों, यहाँ देखिए दोस्तों। और दोस्तों देखिए HDMI लगा हुआ है, और देखिए दोस्तों इसमें पिक्चर आने लगा। और दोस्तों देखिए यहाँ पे साउंड भी आ रहा है, देखिए इसमें दोस्तों जो था साउंड की प्रॉब्लम थी, आप देखेंगे इसमें आवाज़ आ रहा है। देखिए मैं रिमोट से देखिए साउंड बढ़ा रहा हूँ, देखिए रिमोट से बढ़ा रहा हूँ, स्क्रीन पे देखिए दोस्तों साउंड बढ़ रहा है दोस्तों इसमें। और यहाँ मैं म्यूट करता हूँ, देखिए ये म्यूट का बटन है, देखिए दोस्तों देखिए म्यूट हो गया दोस्तों। तो जो साउंड मॉड्यूल मैंने इसमें लगाया दोस्तों, इस तरह से लगाए कि दोस्तों इसमें रिमोट वर्किंग करे, रिमोट से ही कंट्रोल हो, टीवी के म्यूट हो, आप पेन ड्राइव वगैरह भी लगाएं तो लगा सकें। इस तरह से इसको दोस्तों मैंने मॉड्यूल लगाया, देखिए यहाँ म्यूट दिखा रहा है, देख लीजिए। अगर दोस्तों मेरा वीडियो अच्छा लगे दोस्तों लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा, और दोस्तों कमेंट कीजिए। दोस्तों मेरे चैनल पे थैंक्स का बटन आ चुका है दोस्तों, आप किसी तरह की मेरी मदद या सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप उस पर मेरी मदद या सपोर्ट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।